कोविड-19 अर्थात कोरोना वायरस से बचने के लिए किसी भी व्यक्ति से प्रियजन से कम 1 मीटर की दूरी बनाकर ही बात करें। और याद रखें, समय समय पर अपने हाथों को जरूर धोते रहें। धन्यवाद। दोस्ती और यारी में हाथ न मिलाना, सेफ्टी की खातिर अपना मास्क लगाना, समझे? दोस्ती और यारी में हाथ न मिलाना, सेफ्टी की खातिर अपना मास्क लगाना। खांसी जुकाम बुखार आए तो, खांसी जुकाम बुखार आए तो डॉक्टर से मिलो ना। तुम इससे डरो ना, तुम इससे डरो ना, घर पे ही रहो ना, बाहर निकलो ना। आप सबों से अनुरोध है कि माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के इस आह्वान को सफल बनाएं। जी हाँ, घर से अति आवश्यक कार्य होने पर ही बाहर निकलें और जब भी निकलें तो अपने सेफ्टी मास्क को लगाकर ही निकलें और गलती से भी किसी से हाथ ना मिलाएं। हाथ मिलाने के बजाय नमस्कार प्रणाम करें। मैं अमृता दीक्षित, राष्ट्र के नाम संदेश जनहित में जारी। धन्यवाद। 1 मीटर की दूरी से बात करना, अब हम सबको मिलके इससे है लड़ना। हम 1 मीटर की दूरी से बात करना, पूरे देश को मिलके इससे है लड़ना। ऐसी विपत्ति की घड़ी है आई, ऐसी विपत्ति की घड़ी है आई, सब मिलके सहो ना। तुम इससे डरो ना, बाहर निकलो ना, घर पे ही रहो ना, बाहर निकलो ना। ना हाथ मिलाना, ना बाहर जाना, घर में ही पड़े हैं बंद पैसा आना। रोते दिल की यही है दास्तां, कोरोना कोरोना ओ कोरोना, इतना भी परेशान मत करो ना। कोरोना कोरोना ओ कोरोना। सारे स्टूडेंट्स की मौजें लग गई, छुट्टी मिल गई स्कूल कॉलेज यूनी से, और घर वालों की टेंशन बढ़ गई, क्यों छुट्टी मिली इन्हें कॉलेज स्कूल से। सारे आनू टेंशन च पाया इस कोरोना ने, शादियां भी बंद करवाया इस कोरोना ने। सारी दुनिया नू वक्त च पाया इस कोरोना ने, सारे आनू टेंशन च पाया इस कोरोना ने। दरवाजा रंग कीता, दरवाजा रंग कीता, एक दुख सजना दा दूजा कोरोना ने तंग कीता। सिचुएशन है खराब, यूं नहीं जाना है अजाब, कभी खोलू ना किताब में है। और स्टडी होनी ऑनलाइन, पबजी खेलूं हर टाइम में है। ना हाथ मिलाना, ना बाहर जाना, घर में ही पड़े हैं बंद पैसा आना। रोते दिल की यही है दास्तां, कोरोना कोरोना ओ कोरोना, इतना भी परेशान मत करो ना। कोरोना कोरोना ओ कोरोना। सारे स्टूडेंट्स की मौजें लग गई, छुट्टी मिल गई स्कूल कॉलेज यूनी से, और घर वालों की टेंशन बढ़ गई, क्यों छुट्टी मिली इन्हें कॉलेज स्कूल से। सारे आनू टेंशन च पाया इस कोरोना ने,
शादियां भी बंद करवाया इस कोरोना ने, सारी दुनिया नू वक्त च पाया इस कोरोना ने, सारियां नू टेंशन च पाया इस कोरोना ने। दरवाजा रंग कीता, दरवाजा रंग कीता, एक दुख सजना दा दूजा कोरोना ने तंग कीता। सिचुएशन है खराब, यूं नहीं जाना है अजाब, कभी खोलूं ना किताब मैं, हाय और स्टडी होनी ऑनलाइन, पबजी खेलूं हर टाइम में, हाय ना हाथ मिलाना ना बाहर जाना, घर में ही पड़े हैं बंद पैसा आना, रोते दिल की यही है दास्तां। कोरोना कोरोना ओ कोरोना, इतना भी परेशान मत करो ना। कोरोना कोरोना ओ कोरोना, सारे स्टूडेंट्स की मौजें लग गई, छुट्टी मिल गई।